हेलो सर, मेरा नाम दीपक सक्सेना है। मैं यहाँ पे फोर्टिस में 13 नवंबर को एडमिट हुआ था एमरजेंसी में, जिसकी मेरे को कफ और सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम थी। मेरे को प्रशांत सर की टीम ने टेक केयर करा और प्रशांत सर भी बहुत सही से इलाज करा उन्होंने मेरा। और मेरा डिस्चार्ज है आज। जो जितने दिन मैं यहाँ पे रहा, सर ने अच्छे टेक केयर करा, पूरी टीम ने टेक केयर करा, यहाँ के स्टाफ ने टेक केयर, सिस्टर्स ने टेक केयर करा। और बाकी सबका थैंक यू करना चाहता हूँ सर, मैं अपना सहयोगी कर जा रहा हूँ। थैंक यू वेरी मच।